वालेकुम दोस्तों। मैं हूं नजमा और आप सबका दिल से इस्तकबाल है नजमा की दुनिया में। आज का ब्लॉग बहुत ही खास है क्योंकि मैं आपको ले चल रही हूं लंदन के कुछ मशहूर और खूबसूरत प्लेस पर। इस वीक हमने जो भी किया और आपके साथ शेयर करेंगे। आगे मेरे साथ बने रहिए। और बाहर थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। चलिए और आगे फिर मैं ब्लॉग्स स्टार्ट करती हूँ, तो आप मेरे साथ बने रहिए। और बारिश हो रही है और माशाल्लाह अच्छी भी खूबसूरत लग रही है। देखिए कितनी खूबसूरत, लेकिन काफ़ी ठंडी भी है और अभी ठंडी का टाइम भी शुरू हो रहा है धीरे धीरे, तो इसीलिए देखिए। और इतनी हवा चल रही है माँ, क्या बताऊँ मैं। ये देखिए कितनी हवा चल रही है, यहाँ पर काफ़ी हवा चल रही है माशाल्लाह से। तो चलिए अंदर चलती हूँ। सबसे पहले हम गए कैनरी वॉर्फ स्टेशन के बाहर निकले और थोड़ा एक्सप्लोर किया। बच्चों के साथ फैमिली टाइम एंजॉय किए और कुछ प्यारा मोमेंट्स आपके लिए कैप्चर किए। ये स्टेशन के बाहर का जस्ट व्यू है और मैं निकल के स्पेशली आप लोगों के लिए ब्लॉग्स बना रही थी। तो इस वीक मैं सोची कि कैनरी वॉर्फ से शुरू करती हूँ, तो मैंने बस वही बनाई। और यहाँ पर काफ़ी टूरिस्ट आ रहे थे और ये मैं कैनरी वॉर्फ में फर्स्ट टाइम गई थी, स्पेशली वो केबल कार के लिए। बच्चों को क्योंकि समर खत्म होने वाला है, तो मैंने कहा कि बस बच्चों को लास्ट एक बार घुमा लेते हैं, क्योंकि विंटर के बाद विंटर में तो यहाँ कोई कहीं जाते भी नहीं है। ये यहाँ का मैप था जो यहाँ पर क्या क्या है। फिर मैं वो आपको दिखा रही हूँ। उसके बाद हम O2 अरीना के पास चले गए। वहाँ तक जाना है ना। उसके बाद हम गए O2 अरीना के अंदर। यहीं से और O2 के अंदर जैसे आप नीचे जाओगे, ये फोटो शूट करने के लिए उन लोगों ने काफी खूबसूरत एरिया बनाए थे। तो फिर हम ऊपर चले गए क्योंकि पर जो है सारे वहाँ पर मतलब शॉपिंग मॉल है और बहुत सी शॉप और एक्टिविटी है और रेस्टोरेंट, जितने भी बड़े ब्रांड के जो शॉप थे सब कुछ उसके अंदर ही था। तो काफ़ी बड़ा भी था। सच बताऊँ तो मैं चलते चलते मैं थक भी गई। और हम पहले कैरेनी वॉक गए थे, तो इसलिए मुझे यहाँ पर घूमने में काफ़ी वक्त लग गया हमें। तो बस ये अंदर हमने सारा घूम के देख रहे थे। और मेरा छोटा बेटा जो है वो तो बस मतलब मैं आपको क्या बताऊं, वो सारे दुकान के अंदर जा रहा था, मुझे ये दे दो, मुझे वो दे दो। तो बस मैं वही सारे देख रहे थे। हमने शॉपिंग भी वहाँ से थोड़ा बहुत किया। और उसके बाद में बच्चों के एक्टिविटी के मतलब नीचे एक गेम का था, तो फिर मैं अपना बच्चा दोनों को लेकर मैं नीचे चली गई गेम के लिए। आपको भी दिखाती हूँ, चलिए। यहाँ पर बच्चों के लिए बहुत ही जबरदस्त गेम और एक्टिविटीज है। मेरे बच्चे भी यहाँ गेम खेल रहे थे और उसने बहुत इंजॉय किया उन लोगों ने। मुझे लगा कि ये जगह फैमिली के लिए बहुत परफेक्ट है। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो आप यहाँ जरूर उन्हें लेकर आ सकते हैं, क्योंकि बच्चे इंजॉय भी करते हैं और मतलब उनकी छुट्टियां भी अच्छे से कट जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। और जो भी लंदन में रहते हैं शायद उन लोगों को पता भी होगा कैनरी वॉर्फ के बारे में, तो आप आ सकते हैं। और आप लोगों को अगर मेरी ये ब्लॉग्स पसंद आ रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हम जो नए ब्लॉगर्स होते हैं ना, हमारे लिए एक सब्सक्राइबर भी जब बढ़ते हैं काफ़ी खुशी मिलती है और आगे और भी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट भी मिलती है। तो आप लोग मुझे बस सपोर्ट कीजिए, लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
फिर यहाँ से हम केबल कार की तरफ निकल गए क्योंकि काफी चलना पड़ता है। लगता है नजदीक है लेकिन काफी दूर है, तो हम वहाँ चलकर जा रहे थे। और आगे चलिए आप, मैं आपको दिखाती हूँ। सच बताऊँ तो मुझे काफी डर भी लग रहा था बट एंजॉय भी कर रही थी। चलिए मेरे साथ। Stand up, stand up. No. Stand up. Look, look, look. Oh my God! मुझे डर लग रहा है। Higher, higher, higher. Look, look, higher. Oh my God! Yeah, you stand up. Stand up. Oh help! What the hell? Okay, Abu, stand up. Oh, stand up, man. फिर हमने केबल कार राइट ली। सुभान अल्लाह, ऊपर से पूरा लंदन दिखने का एक बहुत ही खूबसूरत तजुर्बा था। ये एक्सपीरियंस फैमिली के साथ और भी खास बन गया। और सच बताइए तो मुझे काफी डर भी लग रहा था यहाँ पर, लेकिन कोई बात नहीं, सब कुछ पहली बार ही सब कुछ होता है। तो फिर हमने घूमे और देखे। और सच बताओ तो अगर हम जो लंदन में रहते हैं वो आ सकते हैं अपने बच्चों के साथ यहाँ पर। और जब मेरे हस्बैंड 2-3 साल पहले गए थे तब 5 पाउंड करके टिकट लेते थे। अभी तो इन लोगों ने काफी महंगा भी कर दिया है। इन लोगों ने ना बच्चे की एज के हिसाब से टिकट भी किए हैं। तो लेकिन कोई बात नहीं, हमने घूरा। तो आप जब भी आओगे, अगर कोई लंदन से आना चाहते हैं तो वहाँ पर नीचे उनके ऑफिस बना के रखे हैं, तो आप वहाँ से टिकट ले सकते हैं। केबल कार के बाद हम सेंट्रल लंदन गए और लंदन ब्रिज के पास थोड़ा एक्सप्लोर किए। वहाँ ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि मेरे साथ बच्चे थे, तो मैंने कुछ फोटोज कैप्चर किए थे, तो वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्योंकि मेरे बच्चे काफ़ी तंग कर रहे थे और वो काफ़ी बिजी एरिया था, तो मैंने जस्ट फोटो उठाई। वापस आते वक्त हमने बस लिए क्योंकि हम जाने के टाइम में ट्रेन में गए थे, तो हमने सोचा कि बस में चलते हैं। तो मैं बस में जा ही रही थी, तो ये सेंट्रल लंदन का कुछ मैंने प्लेस में जगह जगह पे उठाई थी। तो आप भी देखिए, इस तरह के होते हैं माशाल्लाह, काफ़ी खूबसूरत भी होते हैं और काफ़ी बिजी भी होते हैं। तो फिर मैं यहाँ निकलने के बाद मेरी नज़र पड़ी इस क्यू पर। ये मैडम तुषार बोलते हैं ना, जैसे कि मैं एक्चुअली इतने साल लंदन में हूँ, मैं कभी यहाँ पर गई नहीं हूँ, लेकिन इंशाल्लाह मैं कभी जाऊँगी यहाँ पर। यहाँ पर वो जो फिल्म स्टार लोगों के स्टैचू होते हैं और उनके बस लोग फोटो वगैरह लेते हैं, वो जगह है। मैंने बस से ही मैडम तुषार्स का सामने का गुजरा बस मैंने कैप्चर किए, बस एक छोटी सी क्लिप बनाई और सोचा कि डेफिनेटली इंशाल्लाह कभी आऊँगी, विज़िट करूँगी इंशाल्लाह, क्योंकि मैंने कभी इसके अंदर गई नहीं हूँ। और सच बताऊँ तो मैं जब भी सेंट्रल लंदन जाती हूँ ना, काफ़ी क्यू रहते हैं इसमें हमेशा से। और मैंने सुना है कि इसकी टिकट भी काफ़ी महंगी है, तो मैंने कभी गई नहीं हूँ, लेकिन एक बार तो जाऊँगी ज़रूर। और जब भी जाऊँगी तो डेफिनेटली, अभी तो मेरे पास ऑप्शन भी है कि मुझे वीडियो बनानी है, तो मैं ज़रूर जाऊँगी आप लोगों के लिए। अगले दिन मेरे हस्बैंड की कंपनी का फैमिली मेला था। वहाँ सब स्टाफ अपनी फैमिली के साथ गए थे। बहुत अच्छा एनवायरनमेंट था और वहाँ का क्लिप्स भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा।
पर मेरा मझला बेटा भी उसके अब्बू के साथ बैठ गया था, तो सिर्फ एक बच्चे ही अलाउ हैं एक कार में, तो वो वापस आया। तो फिर मेरे हस्बैंड छोटा बेटा को लेके कर रहे थे। और ये है ना, एक हाथ में चलाती है। मेरे हस्बैंड जिस कंपनी में काम करते हैं, एवरी ईयर्स उस कंपनी का जो ओनर है वो इस तरह से फैमिली मेला लगाता है एवरी ईयर्स, ताकि स्टाफ अपने फैमिली के साथ आए, एंजॉय करे। तो मैं गई थी फर्स्ट टाइम, क्योंकि मैं इतनी भीड़ में जाती नहीं हूँ, और सच बताऊँ तो मुझे ये काफ़ी दूर भी थी, इतनी गर्मी भी थी। तो हम गए थे, तो मेरे पास क्लिप थी, तो मैंने कहा कि आपके साथ शेयर करूँ। और मेरा छोटा बेटा को लेके मेरे हस्बैंड एंजॉय कर रहे थे, तो मैंने छोटे छोटे क्लिप्स आप लोगों के लिए बनाई हूँ। और फिर मैंने कहा कि मैं भी थोड़ा एंजॉय कर लूँ, मैं कि पीछे रहूँगी। तो मेरा मझले बेटे के साथ मैं भी चली गई, क्योंकि बेटा बेटी अलग चले गए थे, तो ये क्यों रह जाएगा, तो मैं इसको साथ लेके चली गई। तो आप आगे आप देखिए मेरे हस्बैंड किस तरह से सबको उंगली कर रहे थे, क्योंकि मैं साइड साइड से घूम रही थी। मुझे वो बीच में जितने लोग रहे थे धक्का मुक्की करते, तो मैं साइड से ही चल रही थी। तो मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि तेरी अम्मी के पीछे जा। तो आप देखिए आगे। Hello, Papa. Wait, hold hand. Wait, Mama coming. Look, Mama. Hello. Imran, Mama ko, Mama. Mama here. Mama ko, Ammi ko धक्का मार. Wait, Mama, इधर मार. Yeah, look, Mama. You want ice cream? Let's go ice cream. हाँ जी दोस्तों, आप सबको अगर ब्लॉग्स पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ब्लॉग का कौन सा पार्ट ज़्यादा पसंद आया, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपनी दुआओं में याद रखिए, और आप सबको मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।